है जे नंबर आई बोल जानो भाई भयंकर, माँ की कसम वो धार बहुत ही जहरीली है और आज इसके बाद में भी नहीं जाऊंगा। माँ कसम क्या समझ दुई बार। और जंगल का रास्ता यार, ये देखो ये है जंगल का रास्ता, तो जंगल का रास्ता में जाना पड़ता है। रिक्स यहाँ पर मशीन का काम चल ही रहा है। तो गाइस आपसे मैं एक विनम्र निवेदन करना चाहता हूँ, महंगी तो जो भी हो यार, हमारा फैमिली मेम्बर है, इसके साथ मेरी बहुत ही ज़्यादा अटैचमेंट है। घुराने लगी मेरा में तकी ऋतु बॉडी बॉडी ए ऋतु चेतकी। तो आप इनको पहाड़ी से भी कह सकते हैं भाई। बजे उसके बाद मुझे नींद नहीं आई भाई, 1:30 तक मैं फ़ोन चलाया था। बहुत ही मेहनत में लगे हुए हैं हमारे नेताजी। जिंदगी और कुछ भी नहीं, दिल मेरी कहानी है। मुझे तो नहीं मारता है, बाकी लोगों को सबको ऐसे भगाने जाता है। तो गाइस भाई ये जानवर ना कल रात से लापता है भाई। होंगे मस्त होंगे अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो आज ब्लॉगिंग की शुरुआत कर रहा हूँ मैं सुबह के 7:30 बजे और आवाज़ भी बहुत ही भयंकर ख़राब हो चुकी है मेरी, और क्योंकि बुखार आ रहे हैं। तो देखिए भाई, और स्नान भी कर दिया है, बाहर भयंकर ही बादल लगे हैं भाई, तो फिर ज़्यादा ही जुकाम चढ़ गया। तो गाइस आपसे मैं एक विनम्र निवेदन करना चाहता हूँ, कमेंट बहुत कम आ रहे हैं, आपसे निवेदन है कि प्लीज़ यार एक दो कमेंट कर दिया करो। जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, 300 लोग देख रहे हैं यार, उसमें कम से कम 50 कमेंट तो कर दिया करो यार प्लीज़। एक सपोर्ट मिलता है यार, मैं इतने 3 साल से मेहनत कर रहा हूँ यार। दिल से एक लाइक और कमेंट कीजिए। जब आप हमारे साथ जुड़ ही रहे हैं, देख ही रहे हैं, तो एक कमेंट करने में क्या जाता है यार, मोटिवेट होते हैं हम यार, तब हमें भी लगेगा कि कमेंट कर रहे हैं। तो गाइस देखिए भाई, बहुत भयंकर बादल लगे हैं। तो करते हैं एक ब्लॉगिंग के स्टार्ट। एक कल सत्य हमने एक डायलॉग मारा था ब्लॉग में, आप कैसे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो करते हैं अपनी ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग। तो देखिए पूरे बादल ही बादल लगे हैं इस तरह से। तो देखिए भाई बादल लगे हैं, हमारी स्टाइल तो यही रहेगी, क्योंकि क्यों दूसरे की कॉपी नहीं करनी भाई। बहुत से लोग देखे हमने, तो जैसे आलोक राणा है, प्रीति राणा है, उनकी कॉपी कर रहे हैं। अरे अपने जो अपने पास टैलेंट है उसको करो भाई, क्यों दूसरों की कॉपी कर रहे हो। तो यहाँ पर देखिए अभी ये मशीन रही, और यहाँ पर फिर से फर्श बनाने का प्रयास है यहाँ पर देखिए, और अभी काम चल ही रहा है। और ये देखिए बहुत ही अच्छा प्रयास है। अब आपको बैग बहुत ही कम दिख रहे होंगे, 2 ही बचे हैं भाई, ये देखिए ये, और बहुत ही मेहनत में लगे हुए हैं हमारे नेताजी। एक सामने घुगती है, दिखाता हूँ मैं, देखिए भाई घुगुती घुराने लगी मेरा में तकी ऋतु बॉडी बॉडी ए ऋतु चेतकी हो ऋतु ऋतु चेतकी। तो बादल के बीच में ये घुगती हमेशा ही आती है हमारे घर में, ये देखिए भाई। और मैं इतना पास आ गया हूँ इसके, तो अभी भी नहीं डर रहा भाई, क्योंकि मेरी नज़र फ़ोन पे है। ये देखिए भाई, देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है घुघुती भाई, ये हमारे पहाड़ की शान है गाइस। ये देखो जब घुघुती घूरती है ना, बहुत ही, और डांस भी करती है भाई, ये बहुत ही बढ़िया डांस करती है। ये देखिए, ये देखिए कि भाई ये खूबसूरत नज़ारे। आज न हाथी पर्वत दिख रहा, कुछ भी नहीं दिख रहा भाई। चलते हैं अपनी गौशाला की तरफ। तो गाइस भाई ये जानवर ना कल रात से लापता है भाई, भयंकर है यार, पता नहीं कहाँ भाग गया था। अभी आ रहा सुबह, और रात को मैं टॉर्च लगा रहा था, अभी देखेंगे आप वीडियो में। तो देखिए भाई 12 बज के कितने 12 मिनट हो रहे थे, 12:17 पे मैं अंदर गया, तब तक ये बाहर घूम रहा था, पता नहीं ऊपर से आवाज़ आ रही थी। बताता हूँ आपको कि मैं रात रात में क्यों जागता हूँ। पहले हमारे यहाँ पर नीचे एक गौशाला है, वहाँ पर क्या हुआ था कि भाई जो जानवर है भालू, उसने पूरा गाय को वो क्षति पहुँचाई थी, मतलब गाय तो बची नहीं। तो उसके चक्कर में मैं घूमता रहता हूँ। यहाँ पर मैंने बल्ब लगा रखा है, और बल्ब नहीं, मेरे पास आपने ब्लॉग में देखा होगा बैटरी है, 12 वोल्ट की बैटरी है, उसको बाज़ार से 9 वोल्ट का मैं एलईडी बल्ब लाए बैटरी वाला, तो उसको लगाता हूँ भाई मैं रात, इसीलिए लाइट आती जाती है। मैं हमेशा ही अपनी गाय, जो इतनी महंगी गाय ला रखी है, महंगी तो जो भी हो यार, हमारे फैमिली मेम्बर है, इसके साथ मेरी बहुत ही ज़्यादा अटैचमेंट है। तो इसीलिए मैं, चाहे कुछ हो जाए, मैं कल रात मतलब 12:30 बजे, उसके बाद मुझे नींद नहीं आई भाई, 1:30 तक मैं फ़ोन चलाया था। उसके बाद मतलब नेट पैक तो पहले ही ख़त्म हो जाता, आपको पता ही, फेसबुक पर रील डालना फलाना फलाना सारा नेट मतलब चला जाता है, घुस जाता है। उसके बाद 12 बजे नेट आया, मैंने 1 डेढ़ घंटे बाद
फिर एडिटिंग की और उसके बाद मैंने नेट बंद कर दिया और अभी फिर मतलब तब फिर मैं बाहर आया, टॉर्च इधर इधर लगाया क्योंकि राजमा भी है उसी चक्कर में भाई। तो ऐसी समस्या है, रात को मैं इसलिए जागता हूँ। अभी 1 घंटे बाद भी भाई मौसम नहीं खुला, देखिए पूरे बादल ही बादल लगे हैं। यहाँ पर मशीन का काम चल ही रहा है और ये देखिए बैग बन रहे हैं छोटे वाले। थोड़ा लाइट की प्रॉब्लम हो रही है। वाह यार क्या कटिंग है। ऐसी कटिंग आप भी सीख सकते हैं अगर आप 1 महीने तक रेगुलर मेहनत करेंगे। देखिए भाई डबल जिप वाला बन रहा है, बहुत ही शानदार भाई। ये देखिए तो इसमें सिलाई लगेगी। तो प्यार का नगमा है, तो प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। गाइस अभी मैं पानी भर रहा हूँ और देखिए 2 डब्बे ला रखे मैंने, छोटे छोटे 5-5 लीटर वाले। तो मौसम अभी नहीं खुला भाई, ये देखिए पूरे बादल ही बादल लगे हैं। तो अभी मैं अपने काका लोगों के घर में जा रहा हूँ क्योंकि हमेशा तबीयत ख़राब रहती है, तो अभी उनसे मिलने जा रहा हूँ। कल मौसी जी आ रहे थे, बता रहे थे कि उनकी तबीयत ख़राब हो रखी है, तो वहाँ पर चलते हैं गाइस भाई। तो गाइस भाई ये बहुत ही बेस्ट चीज़ है, तो आप इनको पहाड़ी सेब भी कह सकते हैं भाई। इतने टेस्टी होते हैं खाने में, बताऊँ क्या भाई। देखिए पूरे लगे हैं, तो भाई ये बहुत ही जब पक जाएंगे तो इतने टेस्टी होते हैं क्या ही बताऊँ। भालू तो इनको खाने के चक्कर में भाई इधर उधर घूमता ही रहता है। अब कुछ दिनों बाद ये पूरा ही भालू आएगा, पूरा पेड़ तोड़ देगा भाई, इतने टेस्टी होते हैं। और अभी भी हम अगली बार हमने दिखाया था आपको ब्लॉग में, तो इस बार भी ढेर सारा दिखाएंगे और आपसे वो वीडियो शेयर भी करेंगे भाई। मैं तो बहुत सारा ले करके आया था घर में, और यहाँ से भाई बड़ा ही गजब का नज़ारा दिखता है हमारे मोहल्ले का। तो ये पूरा हमारा मोहल्ला है, ये देखिए भाई। तो मैं वो लोगों के काम पर यही था। ये लेंटर देखिए, ये है हमारे गांव की पहाड़ी तुलसी जिसे बोलते हैं, हमारे गांव में ढेर सारा होता है। और ये जो आप सामने देख रहे हैं ये है कुंज भाई। तो इसका रोल भी हमारे देवभूमि में बहुत ही बढ़िया महत्व है इसका, क्योंकि देवी देवता इसी से पूजते हैं। आजकल पितरपक्ष लग रखे हैं तो इसी से पूजा जाता है भाई। तो गाइस आजकल रोड की हालत भाई बहुत ही बुरी है, तो भाई देख संभल के चलना है आप लोगों को भी। 3 महीने वाला चौलाए और निकाल दिया है और दोबारा फिर से हो गया भाई। कंडाली से भाई बहुत ही बढ़िया सब्जी बनाती है, इस बार हम जरूर दिखाएंगे इसकी रेसिपी। तो ये गाजर घास है ना, तो इसकी वजह से हमारे उत्तराखंड में कुछ भी घास नहीं हो रहा भाई, बहुत ही परेशान करके रखा है इस घास ने। यह है किलगोड़ का पेड़ और इसकी जो जड़ें होती है वो दवाई की काम करती हैं भाई। इसे पहाड़ी में छरकनौ बोलते हैं, जो लगता है तो बहुत ही भयंकर जलन होती है। तो दोस्तों यहाँ से हमारा मोहल्ला दिख रहा है बहुत ही सुंदर। तो अभी खुल चुका है भाई मौसम, देखिए बहुत ही गजब का मौसम दिखाई दे रहा है। अभी घर में जा रहा हूँ तो समय भी बहुत ही ज़्यादा हो गया है, मुझे लगभग 1-1.5 घंटा हो गया है वहाँ पे। तो उनकी तबीयत खराब ही है यार, पेट भी गैस की वजह से वो हो रखा है, बिल्कुल बड़ा हो रखा है। और चलते हैं। मैंने आज स्वेटर पहन रखा है गैस, क्योंकि ठंडा लग रहा है और जैसे बाहर आ रहा हूँ धूप लग रही है भाई, तो बुखार में ऐसे ही हो रहा है भाई आजकल। मेरा नाम है सत्यम और आज की ब्लॉगिंग की शुरुआत कर रहा हूँ मैं सुबह से। तो अभी बजे हैं 7 और आप कैसे अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने कामों में व्यस्त होंगे। और आज हमारा मुर्गा जो कि काटने आ रहा है, देखिए अभी सीधा पीछे से दौड़ाता है ये मुर्गा। देखिए ये है मुर्गा। एक पहले वाला मुर्गा था वो मर गया, उसके बुखार आ रखे थे।
तो गाइस यहाँ पे है बकरी और यहाँ पे है अक्षता। मेरे पापा इसे सुकरी बोलते हैं। सुकरी है ये काटने आ रहे, ये सुबह में से खिंचा रहा है। तो दोस्तों हमेशा की तरह अभी मैं वीडियो डालने के लिए जा रहा हूँ, जो कि हर दिन का रूटीन है मेरा, धार में जा कर के वीडियो अपलोड करने का। तो प्रियंका लोग भी घास को जा के थे, अभी वो आ चुके हैं। तो मैं जा रहा हूँ, अब 5 बज गए हैं, क्योंकि बुखार आ रखे हैं और वीडियो एडिट करने में मुझे भाई 1 घंटा लग ही गया है। तो चलते हैं। ये मेहनत कब तक रंग लाती है, और 3 साल तो हो ही चुके हैं। तो दोस्तों ये है हमारी फेवरेट धार, जिसमें कि मैं पहुंच चुका हूं। तो यहीं से मैं हमेशा वीडियो अपलोड करता हूं। यही घर, मुझे भी भाई डर लग रही है अब सुन करके, तो लगता है यार इंसान हूं। और चलते हैं। अब शाम के समय नहीं आऊँगा भाई, मैं बहुत ही दिक्कत हो रही है। चाहे वीडियो थोड़ा लेट होगी, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, पर लेट ही में आऊँगा भाई कसम से। आज मुझे पता लग गया भाई। और जंगल का रास्ता यार, ये देखो, ये है जंगल का रास्ता। तो जंगल का रास्ता में जाना पड़ता है रिक्स ले करके। मेहनत तो कर रहे हैं, पर मेहनत कोई नहीं दिखता आज के ज़माने में। तो भाई आज प्रत्यक्ष रूप में मैंने अपने कानों से सुन लिया है। तो चलते हैं भाई जल्दी जल्दी। अब अभी मैं घर पे पहुंच चुका हूं। तो यहाँ पर पूली बांधी जा रही है, जिसको धुनिया पू बोलते हैं भाई। तो कल इन्होंने सुनी थी आवाज़, और अभी मैं सुन कर आ रहा हूँ भाई। और आज इसके बाद में भी नहीं जाऊंगा। माक्सम 2 बार नली लोगड़ियों की आवाज है। जब तुमुल क्या सुनते बैग संबोल तेल सुन कमी आवाज है, और लोड़ियों की जमी आवाज है। बद्री विशाल ऊ के भाई, बद्री विशाल की कसम बैग संबोल भाई, कसम आज से नहीं जाना पड़ेगा गाइस भाई, सॉरी है भाई। भयंकर माँ की कसम, वो धार बहुत ही जहरीली है। वो धार भाई बहुत आदमियों को खा चुकी है, इसीलिए मैं नहीं जाऊंगा भाई आज से। आज पता लग गया मुझे, आज मैंने भी सुन लिया है भाई आवाज़। तो उस धार ने बहुत लोगों की जान ले रखी भाई। वहाँ से गिरे थे हमारे चाची जी, ऊपर वाली धार से गिरे थे, और फिर दादी जी वहाँ से गिरे थे, और फिर यहाँ के हमारे पुराने ज़माने के जितने भी लोग थे उसी धार से गिर रखे हैं भाई। तो इसीलिए ऐसी जगहों पे रात में नहीं जाना चाहिए। तो अभी पहुँच चुका हूँ मैं घर में भाई। तो गाइस अभी ठीक रात के 12 हो रहे हैं। तो मैं अभी उठा हूँ भाई, और देखिए गौशाला में क्योंकि कुत्ते भौंक रहे थे, तो इसीलिए मैं बाहर आया भाई। तो बहुत ही भयंकर बारिश आ रही है अभी के टाइम में। ये देखिए आज ही आई भाई ये बारिश। और ठीक सामने जहाँ पर वो लाइट दिख रही है आपको, तो वहाँ पर क्या है कि हमारी गौशाला है यहाँ पे देखिए। तो यहाँ पर मैंने लाइट लगा रखी भाई, ये देखिए। और ये देखिए सारी जगह बारिश ही बारिश आ रही भाई, ये देखिए।